वेलकम बैक दोस्तों। स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल जीएम मेडिकल नॉलेज में। दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बायोड्रिल सिरप। दोस्तों इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं। दोस्तों आइए जानते हैं बायोड्रिल सिरप के बारे में। दोस्तों बायोड्रिल सिरप ये कफ सिरप है, कफ फार्मूला। बायोड्रिल अमोनियम क्लोराइड, डिफाइड्रेमाइन, हाइड्रोक्लोराइड, सोडियम सिट्रेट एंड मेंथोल सिरप है ये। दोस्तों इसका इस्तेमाल हम खांसी में कर सकते हैं। खांसी हो जाती है, एंटिक एलर्जी हो जाती है, गले में कोई दिक्कत हो जाती है सर्दी से, उसमें हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों ये बहुत अच्छा सिरप है, बहुत अच्छा काम करता है। इसमें मेंथोल है, ये सब गले में कोई दिक्कत हो जाती है तो गले को साफ़ कर देता है। दोस्तों बायोड्रिल सिरप है, इसको हम किसी भी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हैं। दोस्तों इसका प्रिंट रेट 110 रुपये है। बहुत अच्छी एल्डर कंपनी का है ये। दोस्तों अच्छी कंपनी है ये बायोड्रिल कफ फार्मूला। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।